भाई सौरभ जोशी की वाइफ अवंतिका कैरी मिनाटी से भी बड़ी रोस्टर निकली। दरअसल सौरभ जोशी के आज वाले व्लॉग में अवंतिका ने सौरभ जोशी के साथ साथ और भी बड़े यूट्यूबर्स को एक्सपोज कर दिया। उन्होंने उन यूट्यूबर्स को एक्सपोज कर दिया जो अपने वीडियोस में फेक एक्सप्रेशंस दिखाते हैं। पहले तो वो आप क्लिप देखो। एक बात बताओ, आपका कोई रिएक्शन क्यों नहीं रहता? जैसे आपने पहली बार खलीफा को देखा, किसी चीज़ में कोई रिएक्शन नहीं रहता। मैं जब देखता हूँ ना कुछ चीज़ें पहली बार तो एकदम से वाव वाली फीलिंग आती है। आपको नहीं आती? मेरा रियल वाला होगा तो मुझे रियल होगा, ऐसा वाला नहीं होता। मैं जैसा मैं फील कर पाती हूँ मैं करती हूँ। आपको क्या लगता है उन्होंने सौरभ जोशी को भी इनडायरेक्टली एक्सपोज कर दिया? नहीं।